साड़ी एक बात पूछनी, बोलो साड़ी। मारे तो जी जैसा थाने केड़ी लगती है। मैं सच बताऊं साड़ी जीजे लाल बांदरी लगती है। मैं सच बताऊं साड़ी जीजे लाल बांदरी लगती है। ओ सुन साड़ी, हाँ जीजा, तू क्यों पूछे? क्यों ही जीजा? अरे तो जीजी साड़ी जीवा दिन भर सोती रहती है। क्यों झूठ ते बोलो जीजा जी, सब काम तो घर को करती है। क्यों झूठ ते बोलो जीजा जी।